بسم اللہ الرحمن الرحیم. چینج ود انعام کے ساتھ آپ کا ہوسٹ محمد انعام مصطفی آپ کی خدمت میں حاضر ہے. سلسلہ وار یہ پروگرام چل رہا ہے جس کے ذریعے ہم پاکستان کے بنیادی مسائل کو آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں, اور نہ صرف مسائل رکھ رہے ہیں بلکہ مسائل کا بنیادی حل کیا ہے ہم اس کی تمام ترکیب اور تدابیر آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں. معزز ناظرین, ہم نے سب سے پہلا مسئلہ جو اس پروگرام کے ذریعے چھیڑ رکھا ہے وہ ہے پاکستان کا تعلیمی نظام اور اس کو درپیش مسائل. ہم پچھلے تمام تر پروگرامز کے اندر تعلیم کی تعریفات, تعلیم کی اہمیت, تعلیم کے مسائل اور تعلیم کے مسائل کا کیا حل ہے, پاکستان کے اندر تعلیم کا ڈھانچہ کیا ہے, پاکستان کے اندر تعلیم کی صورتحال کیا ہے, پرسنٹیج کے اعتبار سے ہم نے مختلف فیکٹس اینڈ فیگرز آپ کے سامنے رکھے. آج کے اس پروگرام میں ہم نے آپ کے ساتھ ایک انتہائی دلچسپ باتیں شیئر کی ہیں, اور وہ یہ کہ پاکستان کے اندر تعلیمی نظام کو لے کر چلنے والے اور جو مین بنیادی ایلیمنٹ ہے جو جس پر پورے کا پورا تعلیمی نظام بیس کرتا ہے, وہ تعلیمی نظام میں بیس کرنے والی چیز ہے اساتذہ, ٹیچرز. پاکستان کے نظام تعلیم کے بارے میں علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے بڑا عرصہ پہلے یہ بات کی تھی کہ خوش تو ہیں ہم بھی جوانوں کی ترقی سے مگر لب خنداں سے نکل جاتی ہے فریاد بھی ساتھ. ہم سمجھتے تھے کہ لائے گی فراغت تعلیم, کیا خبر تھی کہ چلا آئے گا الہاد بھی ساتھ. اور یہ اہل کلیسا کا نظام تعلیم ایک سازش ہے فقط دین و مروت کے خلاف. مطلب یہ ہے کہ آج جتنے مسائل ہیں یہ سارے اس وجہ سے ہیں, اخلاقی مسائل ہیں, تہذیبی مسائل ہیں, تمدنی مسائل ہیں, معاشرتی مسائل ہیں. اس کی ایک سب سے بڑی وجہ یہی ہے کہ ہمارا نظام تعلیم اس قدر بہتر نہیں ہے جس طرح ہونا چاہیے. تعلیم کا نصاب اب اسلامیات کا سلیبس جو ہے وہ ان چیزوں پر پورا نہیں اترتا ہے جو ہماری قوم کو چاہیے, جو ہماری قوم کی ریکوائرمنٹ ہے, اس کے اخلاق کو بہتر کرنے کے لیے, اس کی تہذیب کو بہتر کرنے کے لیے. ہمارے بچوں کی زبانوں میں حیا نہیں ہے, ان کی نظروں میں حیا نہیں ہے, جس کی وجہ یہی ہے کہ انہیں یہ سکھایا نہیں جا رہا. جب تک ہم اپنی اولادوں کو, اپنی قوم کو اچھا نصاب نہیں پڑھائیں گے اور ان بنیادوں پر جس کی بنیاد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ المنورہ میں رکھی اور صحابہ کرام نے اس کو پوری دنیا میں عام کیا, جب تک ہم ان بنیادوں پر اپنی قوم کی نظام تعلیم کو استوار نہیں کریں گے تب تک ہم اپنے ان نتائج کو حاصل نہیں کر سکتے جو ہمیں مطلوب ہے. لہٰذا تعلیمی مسائل میں بنیادی نصاب ہے, اور اس کے بعد پھر نصاب کو اس انداز سے پڑھایا جانا جو کہ آج کل ہمیں بالکل دیکھنے کو نہیں ملتا ہے. سکولوں کی حالت زار اور بچوں کی تعلیمی حالت سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ ہمارا نظام تعلیم کس قدر گر چکا ہے. اس لیے ہمیں یہ کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اپنے نظام تعلیم کو بہتر کریں. اچھا جی, جہاں تک یہ سوال کا تعلق ہے تو اس سے پہلے میں آپ کو تھوڑے سے پس منظر میں لے جاؤں کہ اگر آپ اسلامی تاریخ کا بھی مطالعہ کریں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ جو اسپین تھا جو کبھی کسی دور میں اسلامی تہذیب کا ایک روشن ستارہ تھا, وہاں کی جتنی بھی ہم تاریخ دیکھتے ہیں تو اس میں سب سے زیادہ مین چیز جو نظر آتی ہے وہ تعلیم ہے. تعلیم میں مسلمانوں نے بہت نام پیدا کیا, تعلیم ہی تھی کہ جس کے ذریعے مسلمانوں نے بڑے بڑے سائنسدان جیسے کہ جابر بن عیان, ابن سینا جیسے عظیم لوگوں کو پیدا کیا. لیکن اس کے بعد وار آف جو صلیبی جنگیں ہوئیں, اس کے بعد ہماری جو زوال شروع ہوا اس کے بعد سے اب تک ہم دوبارہ کوئی خاطر خواہ کامیابی نہیں حاصل کر سکے. جہاں تک کہ مادر وطنی کا تعلق ہے, پاکستان کا تعلق ہے, تو بدقسمتی سے ہمیں 70 سال کا عرصہ ہو چلا لیکن ابھی تک ہم کوئی لائن آف ڈائریکشن اپنی قوم کو نہیں دے سکے. اگر آپ صرف آج کے دور میں اس کی اسٹڈی کریں, اس پر ریسرچ کریں, تو آپ کو پتا چلے گا کہ 3 قسم کے طبقات ہیں یہاں پر تعلیم کے.
एक वो तबका है जो खास किस्म के लोगों का है, HSN का, बीकन हाउस का, LGS का और शुएफा स्कूल सिस्टम का, इस तरह का एक तबका है जो बिल्कुल ही अलग अलग किस्म के तालीमी निज़ाम में पढ़ रहा है और जहाँ पर बच्चों को शायद कोई एक बहुत ही बड़ी किस्म की ख्याली दुनिया को दिखा के पढ़ाया जा रहा है, जबकि दूसरा तबका जो हमारे गवर्नमेंट स्कूल्स का ये जो मीडियोकर क्लास का तबका है उनको इस सेंस में पढ़ाया जाता है कि वो आने वाले हुक्मरानों की गुलामी करेंगे। और फिर एक तबका और है जो कि 24 लाख स्टूडेंट्स पर मुश्तमिल है, दीनी तबका, मजहबी तबका, जिसको तो हमारे मुआशरे में सिर्फ महरूमी वाला तबका समझा जाता है, यानी 24 लाख लोगों का कोई मुस्तकबिल ही नहीं है, वो एक दरस निज़ामी की डिग्री लेते हैं और डेट्स ऑफ, उनका कोई हिसाब किताब ही नहीं है। यानी जिस कौम में तीन किस्म के तालीमी निज़ाम चल रहे हों वो कौम एक कैसे बनेगी? कौमों की तरक्की उस वक्त होती है जब कौम कौम हो। आप तीन किस्म की कौमें बना रहे हैं और तवक्को ये करते हैं कि मुल्क तरक्की करे, ऐसा कभी नहीं हो सकता। तो मैं यही कहूँगा कि हमारी तबाही की वजह यही है कि हम लोग अभी तक यूनिफाइड सिस्टम ऑफ एजुकेशन पे काम नहीं कर सके, जिस पर देखें जितने भी बड़े बड़े रिसर्चर्स हैं, एजुकेशनिस्ट हैं और जितने बड़े बड़े हमारे पॉलिटिकल लीडर्स भी हैं, सभी ये दावा करते हैं कि हम यूनिफाइड सिस्टम ऑफ एजुकेशन को लेकर आएंगे, लेकिन जब उनको मौका दिया जाता है या मौका मिलता है तो इस बात से वो कोसों दूर चल जाते हैं, न जाने क्या वजह होती है। तो अगर हम चाहते हैं कि हम अपने पाकिस्तान को एक अजीम पाकिस्तान बनाएं, इस कौम को एक अदीम कौम बनाएं, तो हमें इसके ऊपर भरपूर तरीके से काम करना होगा कि पूरी कौम को एक निसाब दें, एक निसाब ही एक कौम बनाता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तालीम की जहां तक बात की जाए तो तालीम इंसान की ज़िंदगी में बहुत अहम किरदार अदा करती है। दर हकीकत तालीम इंसान को इंसान बनाती है, मगर अफसोस की बात यह है कि हमारे मुल्क में जो निज़ाम तालीम चल रहा है उसके अंदर बहुत सी कमियाँ मौजूद हैं जिनको बेहतर करना बहुत ज़रूरी है। न जाने क्यों ऐसा लगता है कि जो हमारा निज़ाम तालीम है वो हमें डिग्रियां तो दे रहा है लेकिन हमें इंसान नहीं बना रहा। इसके अंदर बहुत सी खामियां हैं। अगर हम अपने निसाब पे बात करें तो उसके अंदर बहुत सी ऐसी कमियां हैं जो कि इंसान को इखलाकी लिहाज से पीछे लेकर जा रही हैं। हम जिन बातों पर ज़्यादा फोकस कर रहे हैं वो बातें दुनियावी एतबार से तो हमें बहुत स्ट्रॉन्ग बना रही हैं लेकिन इखलाकी एतबार से और इंसानियत के नुक्ते नज़र से देखा जाए तो हमारे अंदर बहुत सी कमी है। हम तरक्की करने के बावजूद भी आज बहुत पीछे हैं, या शायद जिसे हम तरक्की का नाम दे रहे हैं वो तरक्की नहीं है। हमारा निज़ाम तालीम जो है, अफसोस की बात यह है कि जितनी भी हुकूमतें अब तक पाकिस्तान में आई हैं सबसे ज़्यादा जो अहमियत रखता है जो डिपार्टमेंट, जो शोबा, वो है शोबा तालीम। मगर अफसोस की बात यह है कि सबसे कम हमारे मुल्क का बजट जो है वो इसी शोबे पर खर्च किया जाता है। मेरी तमाम तरह हुकूमतों से दरख्वास्त है कि खुदारा ये सबसे अहम शोबा है, सबसे मुकद्दस शोबा है और कौमों की तकदीर, कौमों का मुस्तकबिल इसी शोबे पर मुनहसर है। दरख्वास्त है कि इसको बेहतर करने की कोशिश की जाए। शुक्रिया। मेरे नज़दीक जो हमारे एजुकेशनल सिस्टम में प्रॉब्लम है वो सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो है वो कंट्राडिक्टरी सिस्टम्स हैं। अमीरों के लिए और निज़ाम तालीम और गरीबों के लिए और निज़ाम तालीम, ये तमाम बुराइयों की जड़ है हमारे निज़ाम तालीम के हवाले से अगर देखा जाए तो। क्योंकि जब बात आती है कि अमीरों के लिए अलहदा तालीमी इदारे, अलहदा एग्जामिनेशन सिस्टम, अलहदा एजुकेशन सिस्टम, तो गरीब तो वहीं पे आधा हौसला हार जाता है कि जी हम अपने बच्चों को अगर तालीम दिलवा भी दें अपनी हैसियत के मुताबिक तो शायद वो उस मयार को पहुंच ही ना सकें जिससे वो कामयाबी के जीनों को तय कर सकें। तो सबसे पहले तो मेरी हुकूमत है वक्त से दरख्वास्त है, अगर वो अपने तालीमी मयार को बेहतर करना चाहती है तो ये निज़ाम तालीम में जो तफरीक है उसको ख़त्म कर दे, यकसा निज़ाम तालीम हो अमीर के लिए भी गरीब के लिए भी। उसके बाद जब हम बात करते हैं तो तालीम होता है, मेरे नज़दीक तालीम का मकसद, या माहिर तालीम भी हैं जो वो कहते हैं तालीम का मतलब है सीखना, सीखने सिखाने का अमल। हम सीखने सिखाने की बजाय एक दौड़ में शामिल हो गए और वह दौड़ है नंबरों की दौड़। हमारा हर बच्चा, हर तालिब इल्म, हर उस्ताद जो है वो सिर्फ और सिर्फ नंबरों की दौड़ में लगा हुआ है कि हम ये फ़लाँ सब्जेक्ट पढ़ लें, फ़लाँ डिसिप्लिन पढ़ लें, फ़लाँ कोर्स पढ़ लें, सिलेबस पढ़ लें, तो नंबर ही नंबर आने चाहिए। क्योंकि जब तक नंबर नहीं आएंगे जी अगले लेवल में एडमिशन नहीं मिलेगा, यूनिवर्सिटी में नहीं जा सकोगे, किसी कॉलेज में नहीं जा सकोगे। तो नंबरों की दौड़ को ख़त्म करने के लिए आप कंसेप्चुअल तालीम की तरफ आएँ, बच्चों को लकीर का फ़कीर बनाना छोड़ दें, किताबों का बोझ लादना छोड़ दें, किताब बच्चा बन जाए, आप उसको वो कंसेप्ट दें,
वो नज़रिया दें कि आपका बच्चा एक चलती फिरती किताब हो। तो इसको सबसे पहले फोकस करना चाहिए, फिर हम अगर आ जाएं चलें ठीक है जो हमारा निज़ाम तालीम चल रहा है हम उसी को फॉलो करते हुए आगे अगर बढ़ रहे हैं। मेहनत करने के बावजूद भी तालिबे इल्मों को उनका हक नहीं मिलता, क्यों नहीं मिलता? क्योंकि जो हमारा बोर्ड सिस्टम है इसमें बहुत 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 ज़्यादा ख़राबियाँ हैं, बहुत चीज़ें इम्प्रूवमेंट के लिए स्टिल जो हैं वो मौजूद हैं। और सबसे बड़ा इशू जो रहता है, चूँकि मैं खुद एक टीचर हूँ, बहुत ज़्यादा मेहनत करने के बाद हमारे इदारों में जो बड़े काबिल सितारे होते हैं, बच्चे नुमाया सितारे होते हैं, वो भी बोर्ड के आने वाले रिजल्ट्स में वो कामयाबी क्यों नहीं ले पाते हैं? उसके पीछे रीज़न ये है कि इम्प्रॉपर चेकिंग हो रही है, अनफेयर चेकिंग्स हो रही हैं, जो लोग जानते ही नहीं हैं ABCB उस सब्जेक्ट की, उनको सौंप दी जाती है ये भारी भरकम जिम्मेदारी कि बच्चों का मुस्तकबिल जो है अब आपके एक कलम की नोक पर है, इसके बारे में फ़ैसला कर दें, और वो फिर फैसला कर देते हैं बिला देखे बिला सोचे समझे। एक अनफेयर चेकिंग हो जाती है और एक बच्चे का मुस्तकबिल तारीख हो जाता है। ये मेरे स्टूडेंट्स की तरफ से भी इशू बार बार रेज किया गया है कि चेकिंग प्रॉपर नहीं है बोर्ड साइड से, या तो आप इस सिस्टम को पूरे बदल दें, आप तालीमी इदारों को ही जो है ख़ुद मुख्तार बना दें वो लेवल्स को पास करने के लिए, उसके लिए स्क्रूटनी करें, और सबसे बड़ी बात तो मैं ये कहूँगी कि किताबों का बोझ हटा के बच्चे को खुद किताब बनने दें, जिस तरह यूरोपियन कंट्रीज़ में भी होता है कि वो नज़रियात को सिखाते हैं, अमली तौर पर सिखाते हैं, ये नहीं कि रट्टा लगा लो क्रैमिंग कर लो। तो मेरे नज़दीक यही कुछ चीज़ें हैं जिन पर अगर हम अमल कर लें तो बहुत जल्दी हम काबू पा सकते हैं अपने तालीमी निज़ाम की खराबियों पर।